गडचिरोलीतून बातमी आहे नक्षलवादग्रस्त गडचिरोलीमध्ये नवी पहाट उतरली आहे बंदुकाखाली ठेवून शरण आलेले नक्षलवादी आज औद्योगिक क्रांतीमध्ये सहभागी झाल्याचं सकारात्मक चित्र दिसत आहे ज्या हातांमध्ये कधी काळी बंदूक होती त्याच हातांमध्ये सध्या औद्योगिक अवजार आहे जे हात कधी पोलीस आणि सुरक्षा दलांवरती गोळ्या झाडत होते तेच हात आता विविध उद्योगांमध्ये वेल्डिंग आणि इतर तत्सम कामं करत आहे गडचिरोलीमध्ये नवे उद्योगधंदे येत आहेत तिथे शरण आलेल्या नक्षलवाद्यांना काम दिलं जात आहे सुमारे पासष्ट आत्मसमर्पित नक्षलवादी सध्या गडचिरोलीतल्या सर्वात मोठ्या लॉयल्ड मेटल्स या उद्योगामध्ये रुजू झाल्यात कधी काळी जंगलामध्ये अनेक दिवस उपाशी राहणारे औषध आणि इतर छोट्या छोट्या गोष्टींपासून वंचित राहणारे नक्षलवादी सध्या दर महिन्याला हजारो रुपयांचं हक्काचं वेतन कमवत आहेत नक्षलवाद सोडून जीवनाच्या मुख्य प्रवाहात सहभागी झालेल्यांशी चर्चा केली आहे आमचे प्रतिनिधी रजत वशिष्ठ यांनी नक्षलवादामध्ये माओवादामध्ये जे लोक सहभागी होते मात्र ज्यांना आपलं आयुष्य पुन्हा सकारात्मकतेने सुरू करायचा होता ज्यांनी आत्मसमर्पण केलं अशा अनेक लोकांना त्यांच्या क्षमतेप्रमाणे रोजगार दिला जात आहे आणि सध्या माझ्यासोबत असेच काही कर्मचारी आहेत ज्यांनी लॉयर्ड्स मध्ये प्रशिक्षण घेतला आणि आता त्यांना त्या ठिकाणी रोजगार प्राप्त झालेला आहे तुमचा आपका पूरा नाम बताइए मेरा नाम असीम राजाराम खान है असीम जी आपने कब कितने साल आप माओवाद से जुडे रहे नक्सलवाद जुडे रहे और कब आपने सरेंडर किया और अब ये जिंदगी कैसी लग है देखिए सर मैं लगभग 20 साल तक माओवादी पार्टी में काम किया है मैं बचपन से स्कूल से इससे जुड़ा हुआ था मैं बेसिकली हरियाणा से हूँ जींद मेरा जिला है तो हरियाणा में मैं उन्नीस के अंदर जो बच्चों का ऑर्गेनाइजेशन था बाल दस्ता उसमें शामिल हुआ था तो उसके बाद मैं फिर हरियाणा से 2006 के अंदर मैं छत्तीसगढ़ में आया तो छत्तीसगढ़ गढ़चोली बुजमार उड़ीसा और हरियाणा के अंदर मैंने काम किया है तो मैं माओवादी पार्टी के लिए प्रेस के अंदर काम करता था 20 साल तक मैंने काम करने के बाद मुझे 2015-16 में ये महसूस हुआ कि हिंसा के जरिए जो हम कर रहे हैं वो बिना हिंसा के हो सकता है और हमारे देश के अंदर एक संविधान एक ऐसी चीज है जिसके जरिए हम अपने देश का विकास भी कर सकते हैं आदिवासी दलित मजदूर किसान जितने मुद्दे हैं वो हमारे देश के संविधान के जरिए हल हो सकता है बदल झालेला ला कि वेगड़पन वाटते बहुत चंगला बात आता है सर पहला सर आई जिंदगी आता इतने स्वत जिंदगी जगना चांगली है आमस्ता पन दाखला आपीस वाले ने आम सिलेंडर सेल वाले ने क्या हिसाब ने आम चंगला जिंदगी मिला ली है तो आप कितने साल तक नक्सलवाद से जुड़ी रही और अब कैसा महसूस हो रहा है मेरा नाम है राजे देव पुड़िया की मैं दो में पार्टी में गई थी आठ आठ नौ साल लगभग काम किए जंगल में जंगलों में रहे हाँ आठ नौ साल काम किए उसके बाद दो हजार अठारह में मैं गढ़चिरौली आके आत्मसमर्पण किए जब जंगलों में थे उस समय की जो आपकी जिंदगी थी सतत एक मौत का भय रहता होगा और आज जिस तरीके से एक सम्मान का जीवन मिल रहा है कितना फर्क है दोनों जिंदगियों में। बहुत फर्क है सर अभी बहुत खुशी में हूँ मैं जंगल में रहते थे तब बहुत परेशान थी खाने के लिए खाना नहीं मिलता थी पानी नहीं मिल रही थी कुछ नहीं मिल रही थी बहुत परेशान में थे अभी आके आत्मसमर्पण किया तो बहुत अभी खुशी मिल रहा है बहुत खुशी में हूँ मैं मैं देसाईगंज वर्षा में रहती हूँ फिलहाल अभी मैं बारह तेरह साल की थी तब छोटी थी तब हमारे गांव में नक्सलवादी आते थे तो मेरा बड़े पिता जी ने उनका काम करते थे तो मुझे भी कुछ करना चाहिए मैं करूँगी लोगों के लिए कर रहे कर को लोग बताते थे पहले तो मैं बारह तेरह साल की उम्र में गई थी वहाँ और पंद्रह सोलह साल से ज़्यादा रही मैं बहुत फायरिंग में थी मैं बहुत रेडों में थी मैं बहुत ये शादी होने के बाद भी एक दवड़ाई पुलिस थाना में हम लोग रेड करने गए थे पुलिस वालों का हथियार लुटाने के लिए तो मेरा शादी हो गई थी वहाँ पे मेरा पति भी मर गया बाद में मैं पूरा निर्दोष हो गई बाद में नाराज़ नाराज रहते रहते 2008 में मैं गढ़चिरौली में एस पी साहब के सामर में आत्मसमर्पण हो गई साल तक आप नक्सलवाद में जंगल में रही इतनी कार्रवाई में रही उस समय कभी सोचा था कि ऐसा एक सम्मान का जीवन फिर से शुरू होगा सर मैं छोटी थी तब लोग बोलते थे कि लोगों के लिए काम करना चाहिए तो मुझे भी कुछ करना चाहिए करके महसूस होता था गलत था लेकिन लेकिन वो मेरा नहीं का पूरा नुकसान में चले गया अभी यहाँ आने के बाद पचल, पता लग रहा है कि मेरा उतना साल रह के भी बहुत नुकसान में थी मैं अभी फिर से मैं शादी की दो बच्चे हैं बहुत खुशी में हूँ मैं दूसरी जो लड़कियाँ हैं या जो माओवाद की तरफ आकर्षित होते हैं आप क्या कहेंगी कभी नहीं जाना चाहिए नहीं सर कभी नहीं जाना चाहिए बहुत आत्मसमर्पण किया है बहुत अच्छा है फिर वहाँ भी अभी कौन कौन लोग रहता है वो भी आना चाहिए आत्मसमर्पण करना चाहिए आत्मसमर्पण के लिए माओवादी नक्सलवादी है त्यांना एक संधी मिळालेली आहे आणि तीच संधी जी आहे ती रोजगाराच्या स्वरूपामध्ये आणि त्यापूर्वी एक कौशल्यपूर्ण प्रशिक्षण देऊन लॉयड्स मेटल्सकडून संधी उपलब्ध करून दिली जात आहे आणि बरेचसे जे आत्मसमर्पित नक्षलवादी आहेत माओवादी आहेत ते या संधीचा फायदा घेत आहेत आणि अशा पद्धतीने प्रशिक्षण घेत आहेत आणि प्रशिक्षण पूर्ण केल्यानंतर सन्मानाने ते आपल्या कौशल्यावर आधारित रोजगार जो आहे करून आपल्या कुटुंबाची जी आवश्यकता आहे ती पूर्ण करतायत कॅमेरामॅन अतुल हिर्डेसह रजत वसिष्ठ एबीपी माझा कोनसरी गडचिरोली